रूपांतरण फेलोशिप चर्च वास्को गोवा की ओर से यीशु मसीह के सुंदर नाम में आप सभी का अभिवादन करती हूँ। ये संदेश पास्टर सुनील फ्रांसिस के संदेश का हिंदी अनुवाद है। पिछले रविवार के संदेश में हमने अय्यूब के जीवन से देखा था कि प्रभु ही देता है और प्रभु ही वापस लेता है। आज के संदेश में हम इसी विषय को और गहराई से देखेंगे। उत्पत्ति की पुस्तक में हम देखते हैं कि परमेश्वर ने अपनी सर्वश्रेष्ठ कृति मनुष्य को बनाया और उसे एक सुंदर वाटिका दी, अदन की वाटिका। पर जब मनुष्य ने अनाज्ञाकारिता की तो परमेश्वर ने उनसे वो वाटिका वापस ले ली, उन्हें उस वाटिका से बाहर निकाल दिया। उत्पत्ति की ही पुस्तक में हम एक और मनुष्य को देखते हैं, अब्राहम को, जिसे अपनी प्रार्थना के उत्तर के लिए एक लंबा इंतजार करना पड़ा। अपने बुढ़ापे में उसे परमेश्वर से एक पुत्र प्राप्त हुआ, इज़हाक। और फिर परमेश्वर अब्राहम से कहता है कि मोरिया देश में जाकर एक पहाड़ पर अपने इसी बेटे इज़हाक को होम बलि करके चढ़ा दे। और मोरिया पर्वत पर जाकर अब्राहम इज़हाक को बलिदान चढ़ाने ही वाला था कि परमेश्वर उसके हाथ को रोक देता है और उसे झाड़ी में फंसा एक मेढ़ा दिखाता है जिसे इज़हाक के स्थान पर बलिदान चढ़ाया जाता है। इस प्रकार परमेश्वर के दखल देने के द्वारा इब्राहिम अपने बेटे इज़हाक को वापस पा लेता है कि उससे पाले पोसे, उसके साथ अपने जीवन को आनंद से बिताए। आगे हम बाइबल में देखते हैं कि परमेश्वर अपनी प्रजा इज़राइल को मिस्र की गुलामी में से छुड़ा कर लेकर आता है, एक प्रतिज्ञा के साथ कि वो उन्हें एक ऐसे देश में लेकर जाएगा जहाँ दूध और मधु की धाराएं बहती हैं। पर इस इज़राइली प्रजा के अधिकांश लोग कनान देश में, उस प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश नहीं करने पाए, अपने विश्वास की घटी के कारण और कुड़कुड़ाते रहने के कारण। 40 साल वे उस जंगल में भटकते रहे जब तक कि एक पूरी पीढ़ी नष्ट न हो गई। फिर हम राजा शाऊल के जीवन को भी देख सकते हैं, जिसे इज़राइल का राजा होने का पद दिया जाता है, परंतु अनाज्ञाकारिता के कारण उससे वो पद वापस ले लिया जाता है। और पिछले हफ्ते के संदेश में हमने अय्यूब के जीवन को भी देखा कि किस रीति से परमेश्वर ने उसे तमाम आशीषें दी और फिर उन्हें वापस भी लिया, और परीक्षा में खरे उतरने पर परमेश्वर उसको दुगना फेर भी देता है। आज हम एक और मनुष्य के जीवन को देखेंगे, शिमशोन के जीवन को। शिमशोन अपने पिता मनोहा के बुढ़ापे की संतान था और साथ ही साथ वो एक नाजिर भी था। एक नाजिर को लोग देखकर ही पहचान लेते थे उसके लंबे बालों के कारण। शिमशोन न केवल एक नाजिर था परंतु वो इज़राइल का न्यायी भी था। तो जहाँ कहीं वो जाता था लोग उसको देखकर ही पहचान लेते थे कि वो एक नाजिर है, और लोग उसका सम्मान करते थे क्योंकि वो एक न्यायी था। और उस अभिषेक के कारण जो उस पर था, लोग उससे डरते भी थे। यहाँ तक कि इज़राइल के शत्रु पलिश्ती भी उससे डरते थे। न्यायों के 14 अध्याय में हम देखते हैं कि शिमशोन तिम्ना को जाता है और वहाँ एक पलिश्ती स्त्री को देखता है और लौटकर अपने माता पिता से कहता है कि वे उसका ब्याह उस पलिश्ती स्त्री से करा दें। उसके माता पिता उससे कहते हैं कि क्या हमारे लोगों में कोई स्त्री नहीं है जिससे तू ब्याह कर सके, क्यों तो एक पलिश्ती स्त्री से ब्याह करना चाहता है। पर शिमशोन उसी स्त्री से ब्याह करने के लिए जोर देता है और उससे विवाह कर भी लेता है, पर वो विवाह ज़्यादा समय चलता नहीं। और उसके बाद हम 16 अध्याय में देखते हैं कि शिमशोन फिर एक स्त्री के प्रेम में पड़ जाता है जिसका नाम है दलीला। तो हम क्या देखते हैं कि यद्यपि परमेश्वर ने शिमशोन को एक अच्छा अभिषेक दिया, उसे अपना नाजिर ठहराया, पर शिमशोन ने उसकी अवहेलना की और इसीलिए उसका अंत क्या हुआ, उसे कैद किया गया, उसकी आंखें फोड़ दी गई, और जो लोग एक समय में उससे डरते थे वे ही दागोन के मंदिर में उसका मजाक उड़ाते रहे। पर मेरे प्रियो, जब हम नए नियम को देखते हैं तो वहाँ हम पाते हैं कि परमेश्वर पुनर्स्थापना का, फिर से लौटाने का काम कर रहा है। प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में हम देखते हैं कि परमेश्वर मनुष्य जाति को अदन की वाटिका वापस लौटा रहा है। परमेश्वर ने अब्राहम को इज़हाक वापस लौटा दिया था। परमेश्वर ने इज़राइल का राज्य अपना भय मानने वाले दाऊद को वापस लौटा दिया। जो कुछ अय्यूब ने खो दिया था, परमेश्वर ने वो सब उसे लौटा दिया। परमेश्वर ने इज़राइल के लोगों को वो सारी आशीषें जो वो खो चुके थे वापस लौटा दी।
मेरे प्रियो, परमेश्वर ही देता है और परमेश्वर ही लेता है। और यदि वो हमसे कुछ लेता है तो उसके पीछे उसका कोई उद्देश्य है। जो वो हमसे लेता है, हमें दुख पहुंचाने के लिए, हमें नुकसान पहुंचाने के लिए हमसे नहीं लेता, परंतु इसलिए लेता है क्योंकि वह हमें और बेहतर बनाना चाहता है। होशे नबी की किताब उसके 6 अध्याय और उसके 1 पद में इस प्रकार लिखा है, चलो हम यहोवा की ओर फिरें, क्योंकि उसी ने फाड़ा और वही चंगा भी करेगा, उसी ने मारा, वही हमारे घावों पर पट्टी भी बांधेगा। यिर्मयाह 30 अध्याय 17 पद में परमेश्वर कहता है, मैं तेरा इलाज करके तेरे घावों को चंगा करूंगा, यहोवा की वाणी है। जो परमेश्वर की बाट जोते हैं, परमेश्वर उन्हें सब कुछ वापस लौटा देता है। न केवल वापस लौटाता है, परंतु हमारा परमेश्वर नई सृष्टि करने वाला परमेश्वर है। वो सब कुछ नया कर देता है। इसीलिए यशायाह की पुस्तक उसके 40 अध्याय और उसके 31 पद में परमेश्वर का वचन कहता है, परंतु जो यहोवा की बाट जोते हैं वे नया बल प्राप्त करते जाएंगे, वे उकाबों की नाई उड़ेंगे, वे दौड़ेंगे और श्रमित न होंगे, चलेंगे और थकित न होंगे। जी हाँ प्रियो, परमेश्वर हमारे बल को बढ़ाता नहीं है, हमारे बल को केवल लौटाता नहीं है, परंतु परमेश्वर का वचन कह रहा है नया बल प्राप्त करते जाएंगे। जो हमने खो दिया है, परमेश्वर उसे नया करके हमें वापस देता है। अय्यूब ने जो कुछ खो दिया था, परमेश्वर का वचन बताता है परमेश्वर ने उसे 2 गुना वापस फेरा। वो पहले से और ज्यादा आशीषित बन गया। पर परमेश्वर किसे रिस्टोर करता है, किसे पुनर्स्थापित करता है? परमेश्वर उसे रिस्टोर करता है जिसके जीवन में 4 बातें पाई जाती हैं। सबसे पहली बात है दीनता। परमेश्वर का वचन दूसरा इतिहास उसके 7 अध्याय और 14 पद में इस प्रकार कहता है, तब यदि मेरी प्रजा के लोग जो मेरे कहलाते हैं दीन होकर प्रार्थना करें और मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल से फिरें, तो मैं स्वर्ग में से सुनकर उनका पाप क्षमा करूंगा और उनके देश को ज्यों का त्यों कर दूंगा। कब परमेश्वर ज्यों का त्यों कर देगा? जब उसके लोग दीन होकर प्रार्थना करें और अपनी बुरी चाल से फिरें। यीशु भी जब पकड़वाया जाने वाला था, तब उसने दीनता के साथ प्रार्थना की गेत्सेमनी के बगीचे में। लूका रचित सुसमाचार उसके 22 अध्याय और उसके 41 और 42 पद को यदि हम पढ़ें तो वहाँ हम पाते हैं कि यीशु मसीह प्रार्थना करते हैं। वे पिता से प्रार्थना करते हैं कि हे पिता, यदि तू चाहे तो इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले, तो भी मेरी नहीं तेरी इच्छा पूरी हो। दीनता और दीनता के साथ प्रार्थना का अर्थ है अपने आप को परमेश्वर की इच्छा के आगे समर्पित कर देना और आज्ञाकारी बने रहना। यीशु ने अपने आप को दीन किया और यहाँ तक आज्ञाकारी रहा कि क्रूस की मृत्यु भी सह ली। इसी कारण परमेश्वर ने उसको अति महान भी किया और उसे वो नाम दिया जो सब नामों में श्रेष्ठ नाम है। दीनता, प्रार्थना और उसके साथ एक और चीज़ है सहभागिता, परमेश्वर की सहभागिता। और प्रार्थना के द्वारा हम परमेश्वर की सहभागिता में बने रह सकते हैं। और चौथी बात है मन फिराना, अपने बुरे कामों से मन फिराना। रोमियो 12 अध्याय पद 2 कहता है, और इस संसार के सदृश न बनो, परंतु तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भागती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते चलो। प्रेरितों के काम 3 अध्याय के 19 पद में पतरस कहता है, इसीलिए मन फिराओ और लौट आओ कि तुम्हारे पाप मिटाए जाएं, जिससे प्रभु के सम्मुख विश्रांति के दिन आए। ये चारों बातें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। जो अपने आप को दीन करेगा वो प्रार्थना करेगा, वो परमेश्वर की सहभागिता में समय बिताएगा और अपने बुरे चाल चलन से मन फिराएगा, और फिर वो परमेश्वर की ओर से उस रेस्टोरेशन को, उस पुनर्स्थापना को अपने जीवन में पूरा होते हुए ज़रूर देखेगा। मेरे प्रियो, यदि हमने आज हमारे जीवन में कुछ खो दिया है, परमेश्वर ने हमसे कुछ वापस लिया है, तो इसलिए क्योंकि वो हमें तैयार करना चाहता है, हमें बढ़ाना चाहता है अपनी योजना के अनुसार। यदि आप परमेश्वर के प्रेम में बने रहते हैं और परमेश्वर में जड़ पकड़ते और बढ़ते चले जाते हैं, तो आप पाएंगे कि परमेश्वर वापस लौटाने वाला परमेश्वर है। आज मैं आपको प्रोत्साहित करना चाहता हूँ, यदि आपने अपने जीवन में कोई हानि उठाई है, आपने यदि कुछ खो दिया है,
तो मन फिराकर परमेश्वर के पास लौट आइए। वो आपको सब कुछ फिर लौटा देगा ताकि आप एक खुशहाल आशीषित जीवन जी सकें। आइए हम प्रार्थना में अपने सिरों को झुकाएं। परमेश्वर पिता, यीशु मसीह के नाम में आपके चरणों में आते हैं और आपको धन्यवाद देते हैं प्रभु, आपके प्रेम के लिए, आपकी उन तमाम आशीषों के लिए जो आपने हमारे जीवनों पर उंडेली हैं। जो कुछ आपने हमसे वापस लिया है उसके लिए भी धन्यवाद देते हैं, क्योंकि हम इस बात को समझ चुके हैं कि आप हमें और बढ़ाना चाहते हैं, आप हमें तैयार करना चाहते हैं, मजबूत करना चाहते हैं अपनी उस योजना के लिए जो आपने हमारी सृष्टि के पहले हमारे लिए तैयार की है। प्रभु, हम अपने आप को पिता आपके हाथों में सौंपते हैं और हर बातों में आपको धन्यवाद धन्यवाद और धन्यवाद देते हैं। यीशु मसीह के नाम में आमीन।